हेलो फ्रेंड्स, ज्ञान स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताती हूँ एक और नए आसान आयुर्वेदिक उपचार के बारे में। दोस्तों, यदि आपको खांसी आती है, दोस्तों बेसिकली खांसी आने का एक रीज़न होता है कि जब आपके गले में कफ जमा हो जाता है और वह ड्राई हो जाता है, सूख जाता है, तो इस रीजन से आपको खांसी आती है। और जिन लोगों को सर्दी जुकाम होता है उन लोगों को अधिकांशतः खांसी भी आती है। तो आप खांसी आने की समस्या से किस तरह से छुटकारा पा सकते हैं? अंगूर का सेवन करने से। आप अंगूर का सेवन करिए, लेकिन इसके बाद आप पानी ना पिएं, क्योंकि ऐसा करने से आपको सर्दी और ज़्यादा हो सकती है। तो आप अंगूर खाइए, कभी भी आप अंगूर खा सकते हैं, लेकिन आप इसके बाद पानी ना पिएं। अंगूर खाने से फेफड़े जो होते हैं उन्हें मजबूती मिलती है, शक्ति मिलती है, और जो आपका कफ होता है उसे बाहर निकालने में भी मदद मिलती है। तो दोस्तों, आप अंगूर का सेवन करिए। यदि आप खांसी से परेशान हैं तो इससे आपको लाभ होगा। उम्मीद करती हूँ कि यह छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके।